अस्सलामुअलैकुम। बहुत ही प्यारा सा आर्टिकल आप लोगों की नज़र करने लगा हूँ, जिसका रेट है 9,500 रुपया। अगर इसके ब्रांड की बात की जाए तो मरीन क्लासिक है। अगर इसका एलए कार्ड आपको दिखाऊं तो इंतहाई खूबसूरत इसका एलए कार्ड है, कलर भी मेन है। ये इसका फ्रंट आप लोगों के सामने है, ज़बरदस्त किस्म की क्वालिटी का ये फैब्रिक है। फ्रंट आपको देखने को मिलेगा, एम्ब्रॉयडरी इसकी नेकलाइन है और नीचे इसका दामन बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा इसका दामन है। अगर इसकी क्वालिटी की बात करूं तो ये पीच लेदर वूल है, 110% ओरिजिनल है। स्लीव्स आपको दिखाऊं तो ये स्लीव्स भी इसके बहुत ही प्यारे से स्लीव्स हैं, जो कि एम्ब्रॉयडरी है और एम्ब्रॉयडरी भी बड़ी नफासत के साथ है। एंड पे मैं आपको दिखाने लगा हूँ इसकी शाल है, जो कि पहचान है अनमोल क्लॉथ हाउस मियां व रांझा की। ये जी आपको देखने को मिलेगी इसकी शाल, इंतहाई खूबसूरत शाल है, फुल बड़े साइज है इसके, जबरदस्त किस्म की क्वालिटी है। 4 साइड इसकी एम्ब्रॉयडरी है शाल की। आज का हमारा ये आर्टिकल था 9,500 रुपये वाला। 350 रुपया इसका डिलीवरी चार्जेस हैं। जिस बहन को चाहिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें, आपके दरवाजे तक पहुंचाएंगे। अल्लाह निगहबान।